Very good afternoon to all. Welcome to Pauja Law Academy. Today we are going to discuss 10 important MCQs in the Negotiable Instrument Act. Chapter 17 deals with the penalties in case of dishonor of certain checks for insufficiency of funds in accounts. That means check bounce case mein jabhi bhi, what will be the penalty of the person? So these are section 138 to 148. Deals with the penalties in case of dishonor of certain checks for insufficiency of funds in account. First question is, in any prosecution under section 138 of NI Act, defense taken by the drawer of the check, matlab jabhi bhi 138 mein prosecution hota hai, to drawer of the check ye plea nahi le sakta. कि उसको ये नहीं भी दैट ही हैड नो रीजन टू बिलीव व्हेन ही इशूड द चेक ऑप्शन ए शैल ही इन एनी प्रोसिक्यूशन अंडर सेक्शन 138 एनआई एक्ट 1881 डिफेंस टेकन बाय द ड्रॉअर ऑफ द चेक ही शैल बी अलाउड दैट ही हैड नो रीजन टू बिलीव व्हेन ही इशूड द चेक नो ही शैल नॉट बी अलाउड दैट ही हैड नो रीजन टू बिलीव व्हेन ही इशूड द चेक अकॉर्डिंग टू सेक्शन 140 ऑफ एनआई एक्ट इट प्रोवाइड्स दैट the drawer of the check he cannot take the defense that he had no reason to believe when he issued the check hence the answer will be option b second question is section 138 proviso b provides for the condition with respect to the time limit section 138 mein teen proviso hai a b aur c jo proviso 1 hai wo baat karta hai ki 3 mahine ke andar andar बैंक में और विद इन इट्स वैलिडिटी पीरियड विच एवर इज अर्लियर बैंक में चेक प्रेजेंट हो जाना चाहिए और ऑप्शन एंड द क्वेश्चन इज व्हाट इज द प्रोविजो बी तो हेंस द 15 डेज फॉर ऑप्शन वन इज 15 डेज फॉर मेकिंग पेमेंट बाय द ड्रॉअर टू द पे ऑप्शन बी 3 मंथ्स फॉर प्रेजेंटिंग द चेक इन द बैंक दैट मीन्स दिस इज प्रोविजो ए तो ये एलिमिनेट हो जाएगा एंड द थर्ड ऑप्शन इज 30 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ रिसीप्ट ऑफ the bank memo demand notice be issued by the drawer hence option is option c 30 days from the date of receipt of the bank memo negotiable instrument amendment act 2018 by which two sections were inserted came into force on negotiable instrument act 2018 aaya tha jisme ki two sections add kiye gaye the तो ये कौन सी तारीख से लागू हुआ था ऑप्शन ए 1 जनवरी 2019 ऑप्शन बी 1 सितंबर 2018 ऑप्शन सी 2 अगस्त 2018 एंड ऑप्शन डी 15 जून 2018 ऑप्शन करेक्ट आंसर इज 1 सितंबर 2018 फोर्थ क्वेश्चन इज दिस क्वेश्चन इज विद रिस्पेक्ट टू Section 142A of the NI Act, which was added by the 2015 amendment. So illustration is Mr. X issues a check to Mr. Z, and the same is dishonored. Mr. Z files a complaint in court 1. Suppose kiya X ne check issue kiya Mr. Z ko, aur jo ki check bounce ho gaya, dishonor ho gya. बैंक के द्वारा तो जेड क्या करेगा कंप्लेंट फाइल करेगा कोर्ट में कोर्ट नंबर 1 में विच हैज ज्यूरिसडिक्शन एज पर सेक्शन 142(2) ऑफ द एनआई एक्ट व्हाइल हिज केस इज पेंडिंग मिस्टर जो एक्स होता है एक और चेक इशू करता है मिस्टर जेड को बट इन डिफरेंट एरिया एंड द सेम इज अगेन डिसऑनर्ड तो इन विच इन दिस केस विच कोर्ट शैल हैव द ज्यूरिसडिक्शन So we'll go through the question once again. Mr. X issues a check to Mr. Z and the same is dishonored. Mr. Z files a complaint in court number 1 which has jurisdiction as per section 142(2) of the NI Act. While this case was pending, Mr. X issues another check to Mr. Z. Check was presented in the bank in different area but the same is again dishonored. So what will the correct answer? Option A. Mr. Z shall file a second complaint against Mr. X in court number 1 even if the second check was presented in different area yeah option second Mr. Z shall file a second complaint against Mr. Z
in court number 1 only even the second only if the second check was presented in the same area. Option 3 is Mr. Z shall file a second complaint against Mr. X in court having jurisdiction of that different area where the second check was presented, and none of the above is correct. Option 1 is correct. Mr. Z shall file a second complaint against Mr. X in court number 1 even if the second check was presented in different area. Section 142A 2015 ki amendment se add kiya gaya tha. Isme ye bataya gaya hai ki agar X Y ko ek check issue karta hai aur wo dishonor ho jata hai, and secondly aur jab wo प्रोसीडिंग्स कोर्ट में पेंडिंग होती है ड्यूरिंग द सेम पेंडेंसी एक्स एक अनदर चेक इशू करता है वाई को जो कि अगेन डिसऑनर हो जाता है बट वो डिफरेंट एरिया में होता है तो कंप्लेंट कौन से कोर्ट में फाइल की जाएगी अकॉर्डिंग टू सेक्शन 142A ऑफ NI एक्ट कंप्लेंट विल बी फाइल्ड इन द सेम कोर्ट इन विच फर्स्ट चेक वॉज पेंडिंग एंड नॉट इन द डिफरेंट कोर्ट डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट इट वॉज प्रेजेंटेड इन द डिफरेंट एरिया नेक्स्ट क्वेश्चन In cases of offences by companies under Section 141 of Negotiable Instrument Act 1881, who shall be held liable for punishment? जब भी offences commit किए जाते हैं company के द्वारा under Section 141 of the Negotiable Instrument Act, तो कौन-कौन liable होंगे? Option 1, every person in the company who is in charge and responsible for conduct of the business company. Every nominated director or employee holding office in central or state government or financial corporation owned or controlled by the center or state government. Option 3, director, manager, secretary or other officer of the company who gave consent, connivance or on whose neglect offense has been committed. In this, option B is correct. This is also correct. This is also correct. Hence, option D. जब भी कंपनी के द्वारा कोई भी ऑफेंस किया जाता है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में तो उसमें लायबिलिटी किसकी बनेगी फर्स्टली उसकी बनेगी जो भी पर्सन उस कंपनी का इंचार्ज होगा और जो भी रिस्पॉन्सिबल होगा कंडक्ट ऑफ द बिजनेस ऑफ द कंपनी के लिए एंड सेकेंड जो भी उस कंपनी में डायरेक्टर होगा मैनेजर होगा सेक्रेटरी होगा या कोई भी अदर ऑफिसर ऑफ द कंपनी जिसने कंसेंट दी होगी या जिसकी कनाइवेंस है या जिसकी नेग्लेक्ट की वजह से ऑफेंस कमिट हुआ है दोस पर्सन विल बी लायबल इन केसेस ऑफ द ऑफेंसेस बाय द कंपनी नेक्स्ट क्वेश्चन इन केस ऑफ कन्विक्शन इन ट्रायल अंडर सेक्शन 143 ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 इट शैल बी लॉफुल फॉर द मैजिस्ट्रेट टू पास सेंटेंस ऑफ इस क्वेश्चन का मतलब है जब भी कन्विक्शन होता है In case of any conviction in trial under section 143 deal karta hai summary trial se to jab bhi in cases mein conviction hoga summary trial ke cases mein negotiable instrument act mein to magistrate kitni sentence pass kar sakta hai option a imprisonment for a term exceeding 1 year and fine exceeding rupees 2000 no imprisonment for a term exceeding 1 year and fine exceeding rupees 5000 imprisonment for a term exceeding 1 year and fine exceeding 5000 option d imprisonment for a term not exceeding 1 year and fine exceeding rupees 1000 section 143 summary trial se deal karta hai jisme magistrate ke paas limited power hoti hai ki wo kitna penalty kitni punishment impose kare to in this case a magistrate has Only power to pass sentence of imprisonment for a term not exceeding 1 year. Yani ki 1 year tak hi pass kar sakte and fine exceeding 5000 rupees. Next question is court trying an offence under section 138 of NI Act may order drawer of the cheque to pay interim compensation of up to 20% of the amount of the cheque to the complainant. क्वेश्चन का मतलब है कोई भी कोर्ट जब 138 का ट्रायल चल रहा होता है तो इंटरिम कॉम्पनसेशन
This provision was added by 2018 amendment in which court को discretionary power दी गई थी कि वो up to 20% जो amount होगा check का उतने interim compensation during the pendency of the trial दे सकते हैं. And the question in the present case is कि कौन कौन से केसेस में ऐसी कौन सी सिचुएशन होगी जब मैजिस्ट्रेट के पास ये पावर होगी कि वो इंटरिम कॉम्पनसेशन ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द ट्रायल ऑर्डर कर सके. ऑप्शन नंबर वन इज इन अ समरी ट्रायल और अ समन्स केस वेयर ही अक्यूज प्लीड्स गिल्टी टू द एक्यूजेशन इन द कंप्लेंट. ऑप्शन बी इन एनी अदर केस बिफोर फ्रेमिंग ऑफ द चार्ज. ऑप्शन सी बोथ ए एंड बी आर ट्रू एंड ऑप्शन डी बोथ ए एंड बी आर फॉल्स. In this case, magistrate has power to pass an order for the interim compensation only when the accused does not plead guilty and only upon framing of the charge and not before the framing of the charge. Hence, this option is also wrong and this option is also wrong. This is also wrong, eliminated accordingly. And option C is both A and B are false because interim compensation can only be allowed in case where the accused does not plead guilty and second and only upon the framing of the charge and not before the framing of the charge. Next question is provision with respect to the deemed service of summons on accused or witness is provided under section 144 deal karta hai mode of service of summons to the accused or witness. कोर्ट को जब भी एक्यूज या विटनेस को बुलाना होता है कोर्ट में तो किस तरह से बुलाया जा सकता है. एक तो बाय पोस्ट या फिर कोरियर सर्विस के थ्रू. कोरियर सर्विस वही होगी जो कि सेशन कोर्ट ऑफ सेशन द्वारा अप्रूव की गई है. हेंस दीज टू आर द मोड्स ऑफ द सर्विस ऑफ द समन्स. बट द प्रेजेंट क्वेश्चन इज व्हाट इज द डीम्ड सर्विस एंड वेयर इट हैज बीन प्रोवाइडेड. ऑप्शन नंबर वन इज Section 143(2) of NI Act, hence this is wrong. And second option is Section 144(2) of NI Act. Option 3, Section 144(2) of the NI Act. And option D is Section 142 of the NI Act. Since the mode of service is provided under, Section 144, so we can use the elimination method. This option is automatically eliminated. This is also eliminated. This is also eliminated. So correct answer is Section 144(2). Section 144 clause 1 provide करता है modes जो कि post or by courier, और Section 144 sub clause 2 provide करता है deemed service. Hence the option is option number B, deemed section 144 sub clause 2. Next question is in any appeal by drawer against conviction under section 138 of the Negotiable Instrument Act, the appellate court may order appellant to deposit a sum cash during the pendency of the appeal, which shall be section 148. ये इंसर्ट किया गया था 2018 की अमेंडमेंट के द्वारा. इस सेक्शन में अपीलेट कोर्ट को ये पावर दी गई थी कि वो किस तरह से ड्यूरिंग पेंडेंसी ऑफ द केस कॉम्पनसेशन जो ट्रायल कोर्ट ने अवार्ड की है उसका मिनिमम 20% या हाउ मच कितना परसेंटेज एक लिमिट सेट की गई थी कितना लिमिट तक ड्रॉवर को कंप्लेनेंट ड्रॉवर को एक्यूज को बोल सकता है कि कोर्ट में जमा कराए ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द केस. सो द क्वेश्चन नाउ इज इन एनी अपील बाय द ड्रॉवर अगेंस्ट द कन्विक्शन जब भी 138 के केस में ड्रॉवर का कन्विक्शन हो जाता है तो सजा पास कर दी जाती है तो वो अपील में जाता है. जब अपील में जाता है तो अपीलेट कोर्ट के पास पावर होती है कि वो अपीलेंट को अपीलेंट इन द प्रेजेंट केस ड्रॉवर को एक्यूज को ये ऑर्डर कर सके कि इतना परसेंटेज ऑफ सम
आप कोर्ट में जमा कराए ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द अपील, तो कितना परसेंटेज होता है? ऑप्शन वन, एज पर द डिसीजन ऑफ द ट्रायल कोर्ट. ऑप्शन टू, मिनिमम 20% ऑफ फाइन और कॉम्पनसेशन अवॉर्डेड बाई द ट्रायल कोर्ट. ऑप्शन सी, मैक्सिमम 20% ऑफ फाइन और कॉम्पनसेशन अवॉर्डेड बाई द ट्रायल कोर्ट. एंड ऑप्शन डी, डिस्क्रिशन ऑफ द अपीलेट कोर्ट. 2018 की अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग कोर्ट के पास ये पावर दी, कोर्ट को ये पावर दी गई थी अपीलेट कोर्ट को, क्योंकि मिनिमम 20% तो उनको ना भी फाइन या कॉम्पनसेशन ट्रायल कोर्ट ने दिया है, उसका मिनिमम 20% तो कोर्ट में जमा कराना ही पड़ेगा. Hence the answer is option number B. और ये 20% in addition है, जो कि interim compensation में जो हमने 143A में पढ़ा था, उसके addition में ये 20% उसको court में जमा कराना पड़ेगा. वो ये नहीं प्ली ले सकता कि हम मैंने उससे पहले इतना तो compensation, interim compensation दे चुका हूँ तो मैं और नहीं दूंगा. उनको ये liability होगी कि minimum 20% तो देना ही पड़ेगा. Next question is offences under Negotiable Instruments Act are. Option number one, compoundable under section 143, non-compoundable under section 147, compoundable under section 143. Option D, compoundable under section 147. जितने भी offences Negotiable Instrument Act में हैं, notwithstanding anything contained in CRPC or any other law, offences जितने भी Negotiable Instrument Act में हैं, वो सारे के सारे कंपाउंडेबल है अंडर सेक्शन 147. हेंस द राइट आंसर इज ऑप्शन नंबर डी. नाउ लेट अस डू द क्विक रिवीजन ऑफ व्हाट वी हैव जस्ट डिस्कस्ड. इन एनी फर्स्ट इज, इन एनी प्रोसिक्यूशन अंडर सेक्शन 138 ऑफ एनआई एक्ट, डिफेंस टेकन बाय द ड्रॉअर ऑफ द चेक दैट ही हैड नो रीजन टू बिलीव व्हेन ही इशूड द चेक शैल नॉट बी अलाउड. सेक्शन 140 कहता है कि ड्रॉवर जो है चेक का, जिसने चेक इशू किया है, वो ये डिफेंस नहीं ले सकता कि उसको पता ही था उसने ये चेक कब इशू किया है, दैट ही हैड नो रीजन टू बिलीव व्हेन ही इशूड द चेक, तो वो ये प्ली अपने डिफेंस में प्ली नहीं ले सकता. सेकेंड इज, सेक्शन 138 प्रोविजो बी प्रोवाइड्स फॉर द कंडीशन विद रिस्पेक्ट टू द टाइम लिमिट ऑफ 30 days फ्रॉम द डेट ऑफ रिसीप्ट ऑफ द बैंक मेमो डिमांड नोटिस टू बी इशूड. जब भी चेक बाउंस होता है या डिसऑनर होता है बैंक के द्वारा, तो बैंक एक मेमो या रिसीप्ट इशू करते हैं पेई को दैट दिस चेक हैज बीन डिसऑनर्ड, स्टेटिंग दैट ड्यू टू द इनसफिशियंट ऑफ फंड्स और एनी रीजन. तो उस तभी भी बैंक इशू करता है, तो उसके 30 days के अंदर अंदर पेई को एक नोटिस इशू करना होता है, दैट इज डिमांड नोटिस टू द ड्रॉवर कि आप मेरे को मेरा ये अमाउंट दे दो. तो वो टाइम लिमिट जो है वो प्रोवाइड की गई है प्रोविजो नंबर बी में. सेक्शन 138 में 3 provisos हैं, ए बी सी. ए में टाइम लिमिट बताई गई है कि चेक को कब कितने टाइम में कोर्ट में बैंक में प्रेजेंट करना चाहिए, दैट इज 3 months या विद इन वैलिडिटी पीरियड या विच एवर इज अर्लियर. ऑप्शन बी में बताया गया है कि 30 दिन के अंदर अंदर मेमो रिसीव होने के नोटिस देना होगा. एंड देयर इज अनदर वन प्रोविजो व्हिच प्रोवाइड्स फॉर 15 days. वी'ल डिस्कस द थिंग इन द नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट. एंड द थर्ड इज नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट अमेंडमेंट एक्ट 2018 व्हिच इंसर्टेड 2 sections केम इनटू फोर्स ऑन 1st सितंबर 2018. 2018 का जो अमेंडमेंट आया था, जिसकी वजह से 2 sections ऐड किए गए हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में, वो दैट केम इनटू फोर्स ऑन 1st ऑफ सितंबर 2018. नेक्स्ट, दिस इलस्ट्रेशन विल मेक यू अंडरस्टैंड सेक्शन 142A. दिस सेक्शन वाज इंसर्टेड बाय 2015 अमेंडमेंट. तो जैसे ही इस इलस्ट्रेशन समझेंगे आपको ये वाला सेक्शन समझ में आ जाएगा. मिस्टर एक्स इश्यूज अ चेक टू मिस्टर जेड एंड द सेम इज डिसऑनर्ड. मिस्टर जेड फाइल्स अ कंप्लेंट इन कोर्ट नंबर 1 व्हिच हैज ज्यूरिसडिक्शन एज पर सेक्शन 142 सब क्लॉज 2 ऑफ एनआई एक्ट. व्हाइल दिस केस वाज पेंडिंग मिस्टर एक्स इश्यूज अनदर चेक टू मिस्टर जेड. चेक वाज प्रेजेंटेड इन डिफरेंट एरिया in the bank
but the same is again dishonored. Mr. Z shall file a second complaint against Mr. X in court number 1, even though the second check was presented in different area. You'll understand this thing. मिस्टर एक्स ने मिस्टर जेड को चेक इशू किया, जो चेक इशू किया वो बैंक द्वारा डिसऑनर हो गया. मिस्टर जेड ने कंप्लेंट फाइल करी कोर्ट में, और जब ये केस पेंडिंग था, ड्यूरिंग द केस व्हेन दिस केस वाज पेंडिंग, मिस्टर एक्स ने क्या किया, एक और चेक इशू कर दिया मिस्टर जेड को, बट वो डिफरेंट एरिया में उसने प्रेजेंट किया था. तो मिस्टर जेड के पास कौन सी कोर्ट में जाने का ज्यूरिसडिक्शन होगा? क्या वो पहली वाली कोर्ट में ही जाएगा जहाँ पहले वाला केस पेंडिंग था, या वो दूसरी वाली कोर्ट में जाएगा क्योंकि वो दूसरे एरिया में उसने डिफरेंट एरिया में प्रेजेंट किया था? द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज दैट ही विल गो टू द सेम कोर्ट इन विच फर्स्ट केस इज पेंडिंग एंड नॉट टू द डिफरेंट कोर्ट. Question number 5. In case of conviction in a summary trial under section 143, it shall be lawful for the magistrate to pass a sentence of imprisonment up to 1 year and an amount of fine exceeding 5,000 rupees. Section 143 summary trial se deal karte hai. To isme magistrate ke paas ye power hai ki wo up to 1 year imprisonment sentence pass kar sakte hai and a fine not exceeding 5,000. Next, in cases of offences by the company under section 141, every person in the company who is in charge or responsible for the conduct of the business and company shall be liable, and every director, manager, secretary or other officer of the company who gave consent or connivance or on whose neglect offence has been committed are liable for the punishment. सेक्शन 141 डील करता है ऑफेंसेस बाय द कंपनीज. तो इसमें हु विल बी द लायबल इन केस द ऑफेंस हैज बीन कमिटेड अंडर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट. इन दिस केस जो भी पर्सन, एवरी पर्सन जिसके पास इंचार्ज है उस कंपनी का, या कोई रिस्पॉन्सिबल है वो कंडक्ट ऑफ बिजनेस के या कंपनी के लिए, उसकी लाइबिलिटी बनेगी एंड ही शैल बी प्रोसिक्यूटेड अकॉर्डिंगली. एंड कोई भी डायरेक्टर, मैनेजर, सेक्रेटरी या अदर ऑफिसर ऑफ द कंपनी जिसने कंसेंट दियो, कनाइवेंस दियो, या जिसकी नेग्लेक्ट की वजह से ऑफेंस कमिट हुआ है, ऑल आर लायबल फॉर द पनिशमेंट अंडर दिस एक्ट. दिस इज प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 141. नेक्स्ट, कोर्ट ट्राइंग एन ऑफेंस अंडर सेक्शन 138 मे ऑर्डर the drawer of the check to pay interim compensation of 20% to the complainant in a summary trial or in a summons case where he pleads not guilty of the accusation made in a complaint and in any other case upon framing of the charge. Section 143A 2018 ki amendment se add kiya gaya tha. Isme interim compensation अवॉर्ड करने की पावर दी गई थी कोर्ट को, अप टू 20% ऑफ द चेक अमाउंट. तो ये कब अवॉर्ड की जा सकती है कोर्ट द्वारा? ओनली ऑन द कंडीशन, जब भी कोई समरी ट्रायल चल रहा होगा या समन्स केस का ट्रायल चल रहा होगा, जब एक्यूज प्लीड गिल्टी नहीं करेगा, एंड सेकंड, और जब भी चार्ज फ्रेम हो जाएगा उसी के बाद ही इंटरिम कॉम्पनसेशन कोर्ट के पास पावर है. दिस इज अ डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ द कोर्ट टू अवॉर्ड इंटरिम कॉम्पनसेशन of up to 20%. इसको सेक्शन 148 के साथ कंफ्यूज नहीं करना है. सेक्शन 148 कहते हैं कि अपीलेट कोर्ट के पास पावर है कि वो अपीलेंट को ये ऑर्डर कर सके कि ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ द केस आपको कुछ अमाउंट जमा कराने पड़ेगा, बट वहां पे है कि मिनिमम 20% तो जमा कराना ही पड़ेगा जो भी ट्रायल कोर्ट ने अवॉर्ड किया है, और यहाँ पे है कि अप टू 20% से कम भी हो सकता है, बट वहाँ पे है ओनली मिनिमम. नेक्स्ट, टीम सर्विस ऑफ द समन्स ऑन एक्यूज ऑफ विटनेस इज प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 144(2). टीम सर्विस का जो प्रोविजन है
सेक्शन 144 प्रोवाइड करता है मोड ऑफ सर्विस ऑफ समन्स, सब क्लॉज 1, एंड सब क्लॉज 2 प्रोवाइड करता है डीम सर्विस. हेंस द आंसर इज सेक्शन 144 सब क्लॉज 2. नेक्स्ट, अपीलेट कोर्ट हैज डिस्क्रिशनरी पावर टू ऑर्डर अपीलेंट और एक्यूज टू डिपॉजिट मिनिमम ऑफ 20% ऑफ द फाइन और कॉम्पनसेशन अवॉर्डेड बाय द ट्रायल कोर्ट. अपीलेट कोर्ट के पास डिस्क्रिशनरी पावर है, दिस इज नॉट अ मैंडेटरी पावर इन द सेक्शन 148, दिस इज अ डिस्क्रिशनरी पावर कि वो ऑर्डर करे अपीलेंट को या अक्यूज को कि वो मिनिमम 20% जितना भी फाइन या कॉम्पनसेशन अवॉर्ड किया गया ट्रायल कोर्ट के द्वारा वो कोर्ट में जमा कराए. ऑफेंसेस अंडर सेक्शन 1 अंडर सेक्शन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट आर कंपाउंडेबल, दिस हैज बीन प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 147. थैंक यू.